फरवरी महीने में मौसम में अचानक हुए बदलाव से शहर में सर्दी खांसी जुकाम के मरीजों की संख्या में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। अजमेर संभाग के सबसे बड़े जवाहरलाल नेहरू अस्पताल के ओपीडी में मरीजों की भारी भीड़ लग रही है। मेडिसिन और एंटी यूनिट में सबसे ज़्यादा भीड़ देखने को मिल रही है। जवाहरलाल नेहरू अस्पताल के मेडिसिन यूनिट के एचओडी डॉक्टर मनीक कुमार और कोविड के नोडल ऑफिसर वरिष्ठ आचार्य डॉक्टर अनिल सांवरिया ने जानकारी देते हुए बताया कि दिवाली और होली पर अचानक मौसम में बदलाव होता है। इस वायरल में कॉमन कोल्ड और इन्फ्लुएंजा के मरीजों की संख्या बढ़ जाती है। डॉक्टर शालिनी मल्टी केयर आयुर्वेद क्लिनिक पंचकर्म, वित्तकर्म, अग्निकर्म और मर्म चिकित्सा से पुराने दर्द और रोगों का जड़ से इलाज हमारे यहाँ पंचकर्म पद्धति, वमन विरेचन, नस्यवस्ती, रक्त मोक्षण और शिरोधारा से रोगों का जड़ से इलाज किया जाता है। साथ ही रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना, शरीर से विषाक्त तत्वों को निकालना, अतिरिक्त चर्बी कम करना, वाहिका तंत्र व मनोवैज्ञानिक प्रणाली में संतुलन करना आदि अनेक इलाज किए जाते हैं। तो चले आइए डॉक्टर शालिनी मल्टी केयर आयुर्वेद क्लिनिक, महाबोधि स्कूल के पास, गौतम नगर, अजमेर। फोन नंबर है 8290277878। थेरेपीज द्वारा शरीर की शुद्धि करते हैं, जैसे कि वमन विरेचन, रक्तमोक्षण, नस्य वगैरह, शिरोधरा। जो लंबे समय से जो हमारे शरीर के अंदर जमा जो टॉक्सिन्स वगैरह हैं वो बाहर निकाले जाएंगे और जो हमारा शरीर है वो शुद्ध हो जाएगा, तो डिजीज़ अपने आप जड़ से क्योर हो जाएगी। राजस्थान का एकमात्र ऐसा मार्ट जो लाइव कंसल्ट लेकर आया है आपके लिए नंबर 1 चक्की से पिसे शुद्ध मसाले और सभी तरह के अनाज अपनी आंखों के सामने पिसवाएं। रसोई से संबंधित कोई भी मसाला या अनाज 100% शुद्ध कच्ची घानी तेल, रसोई से जुड़ा हर तरह का सामान उपलब्ध। साथ ही 2000 रुपए की खरीदारी पर फ्री होम डिलीवरी। तो चले आइए नेहा फ्रेश मार्ट, मोती विहार कॉलोनी, महादेव मार्बल के पीछे, बांडी नदी पुलिया, रामनगर पुष्कर रोड, अजमेर। 9929090152।